यदि कुछ है तो इक्रार कर दें और यदि कुछ नहीं तो इनकार कर दें यू दर बदर भटकने पर मजबूर ना करें यू दर बदर भटकने पर मजबूर ना करें ऐ रब जो मेरा है वो उसे मेरा कर दे चैन और सुकून तुम मेरा बर्बाद किया है और किसे बर्बाद करोगे बहुत लोग हैं जमाने में खुदा तो एक ही है उसके सिवा और किसे फर्याद करोगे मैं नहीं कहती कि वो मुझसे वफा करें अगर मेरी महबत सची है तो मुझे फना कर दे इकरार और इनकार में फसी हुई हूँ कुछ तो कह दें पर अपने अलफाज बया कर दें यदि कुछ है तो इकरार कर दें और यदि कुछ नहीं तो इनकार ही कर दें किस्से कहानिया तो आपने बहुत सुनी होंगी आज हम आपको एक शायरी सुनाते हैं गजल कहो, गाना कहो, जो आपका दिल करे वही सुनाते हैं शाम होगी जादा हसी, आओ बैठते हैं, दोस्तों महफिल जमाते हैं यहाँ बैठे होंगे कहीं लाखों हसी चहरे, कई तूटे दिल के लोग भी चलो कुछ उनकी कहते हैं, कुछ अपनी सुनाते हैं किस्से कहानिया तो आपने बहुत सुनी होंगी, हम आपको एक शायरी सुनाते हैं बहुत सुनाएं हमने जमाने से कि लोग दगावाज है यहाँ जरा उन दगावाजों की भी तो सुनो, जो दगा देते हैं और शिद्दत से निभाते हैं तोड़ देते हैं पलवर में रिष्टे कुछ लोग, क्या उनकी आँखों में आसु नहीं आते हैं अब दोस्तों के उपर, चार दोस्त मिलकर बैठें यदि एक जगए, तो देखो कैसे अफसाने बनाते हैं सानु वेले केंदे सानु की, ये गाना गुन गुनाते हैं भले ही जिन्दगी में कम हो दोस्त, पर जो वक्त पर साथ दे, चलो कुछ ऐसे दोस्त कमाते हैं शाम होगी जादा हसी, आओ बैठते हैं, महफिल जमाते हैं अपनी बातें सीरियसली कहकर हमारी बातों पर हसी उड़ाते हैं कुछ दोस्त ऐसे भी होते हैं, जो खर्चा बहुत करवाते हैं चलिए ज़रा उनकी भी बात कर लें, जो सामने तारीफ और पीट पीछे बुराई फर्माते हैं शाम होगी जादा हसी, आओ बैठते हैं, महफिल जमाते हैं कुछ बातें उनकी भी जिन से हम मिल नहीं पाते हैं बहुत आते हैं याद वो दोस्त जो पुराने हो जाते हैं जैसे स्कूल की दुनों में एक दिन भी बिना मिले नहीं रह पाते थे अब ये दिन उनसे मिलने को तरसाते हैं शाम होगी जादा हसी आओ बैठते हैं, महफिल जमाते हैं यदि कोई दोस्त ना हो जीवन में तो कितनी बेरंग लगे ये दुनिया उदास जरा सा होने नहीं देते एक दूसरे का रोना भी नहीं देख पाते हैं बहुत शुक्रिया कुछ गिने चुने ही सही ऐसे दोस्तों से मिलाने के लिए जो उल्टे सीधे नाम देते हैं और फिर दूसरों के सामने हसी उड़ाते हैं शाम होगी जादा हसी आओ बैटते हैं मेफिल जमाते हैं मुझे एक बात याद आ गई काफी समय बाध याद आ गई आप तो शायरी करते नहीं थे फिर शायरी की आदत कहां से आ गई कहते हैं, कहते हो, मैं हूँ बहुत सीधा साधा अलफाजों से फलेट करने का क्या है इरादा तुम समझ जाओ तो क्या ही बात हो जब तुम को देखा तो शायरी की आदत लग गई वो कहते हैं, बाते करना मैंने तुम से ही सीखा है अलफाज हो, अलफाजों को शायरी में पिरोना, ये तुमारा ही सलीका है मुझे इनाज है, तुम मेरे पास हो, बेशक दूर है घर तेरा मुझ से बेशक तुम मेरे पास नहीं, पर लगता है जैसे पास मेरे तुमारी परचाई है शायरी की आदत तो नहीं थी तुम्हें जब से देखा है शायरी की आदत लग गई